अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं? अच्छा जी, आज की वीडियो बुर्ज पतरियाटा ट्रैक के बारे में हाइकिंग करनी है हमने तकरीबन 15 किलोमीटर इसके ऊपर और बीच में एक पतरियाटा से थोड़ी देर पहले तकरीबन 3 से 4 किलोमीटर पहले एक प्लेस आती है, कोई गाँव है मुझे एग्ज़ैक्टली नाम नहीं पता। वहाँ पे हम स्टे करेंगे, अपना आज का ट्रैक ख़त्म हाइकिंग ख़त्म करेंगे और फिर वहाँ पे जाके कुकिंग करेंगे, नमाज़ पढ़ेंगे, चाय-शाय पिएँगे और साथ में आपको ये ट्रैक और इसकी सीनरीज़ दिखाएँगे। सो कम विद अस। ट्रैकिंग करते हुए तकरीबन 6-7 किलोमीटर हम कर चुके हैं और पूरे ट्रैक में सिवाय लोकल्स के कोई हमें ऐसा ट्रैकर या हाइकर नज़र नहीं आया। बहुत ही लेस क्राउडेड बट वेरी पीसफुल ट्रैक। ये बिलावड़ा जो है ना इस पहाड़ी के नीचे है उस तरफ, उस साइड पे। और वो जो ठीक। सामने वो चेवड़ा शरीफ है, और चेवड़ा शरीफ के साथ आगे दरिया झीलम गुजर रहा है। और दरिया झीलम से बिल्कुल पार जो जहाँ धुंध नज़र आ रही है उससे पार कश्मीर है सारा ये। ओके ओके।
इस ट्रैक पे आने का तरीका ये है कि अगर आप इस्लामाबाद से आ रहे हैं तो आप कोटली सतिया वाली रोड लेंगे, कोटली सतिया आएंगे और कोटली सतिया का जो मेन बाज़ार है वहाँ से आप लेफ़्ट को चले जाएंगे बुर्ज की तरफ। तकरीबन 1-2 किलोमीटर आगे बुर्ज का स्टॉप आएगा। वहाँ से अगर आप अपनी बाइक्स या कार्स पे हैं और उसी पे आना चाहते हैं तो आप 2-3 किलोमीटर आगे ड्राइव करके बुर्ज के चौक से मार्केट तक आएंगे और उस मार्केट में अपनी गाड़ी बाइक्स वगैरह पार्क करेंगे और वहाँ से अपनी हाइक स्टार्ट करेंगे। अगर तो आपने वापस जाना है, अगर आपने वापस नहीं जाना और पत्रियाटा की तरफ निकलना है तो आप बुर्ज चौक पे उतर के वहाँ से हाइक स्टार्ट करें। मार्केट से होते हुए तकरीबन आधा किलोमीटर आगे आएंगे, वहाँ से ट्रैक स्टार्ट हो जाएगा और पत्रियाटा की तरफ निकल जाएगा। और आएँ, सफाई का ख्याल रखें, एंजॉय करें एंड एंजॉय योर हाइक। वाह, सुभान अल्लाह। आज की डिश है मकरोनीज़। Ako di banda. ये तो थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। और इस जगह का भी विज़िट करें, हाइक करने आए, ट्रैक करने आए एंड डू वट एवर मेक्स यू हैप्पी एंड क्रिएटिव। सी यू।